बॉम्बे हाईकोर्ट की टाइपराइटर परीक्षा के दौरान जबरदस्त हंगामा हुआ। परीक्षा के दौरान महाराष्ट्र के वाशिम, छत्रपति संभाजी नगर, नांदेड़ और कल्याण के कई एग्जामिनेशन सेंटर्स पर गंभीर तकनीकी खामियां पाई गई, जिसके बाद अभ्यर्थियों का गुस्सा फूटा। अभ्यर्थियों ने केंद्रों पर, सेंटर्स पर जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किया और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की।